आपको सर क्या हुआ है? सर्वाइकल पेन। सर्वाइकल पेन कितना? बैक पेन। बैक पेन कितनी सालों से हो रही है? सर्वाइकल तो 7-8 साल से है। 7-8 साल, 7 to 8 years। पेन पेन तो ये अप डाउन होते रहता है। 1 साल पहले से हो रहा है। अच्छा, और बैक पेन? बैक पेन भी 1 साल हो गया। 1 साल हो गए। तो फिर आप डॉक्टर लोगों को दिखाए थे, क्या बोला डॉक्टर? क्या क्या फिर मेरे को पहली बार दिखा रहे हैं? मैंने बहुत डॉक्टर दिखाया। बहुत डॉक्टर दिखाया, तो उसमें आपको कोई आराम नहीं मिला? नहीं कुछ आराम। तो आपको कुछ पॉस्चर केयर के बारे में कुछ बताए थे क्या वो लोग? पॉस्चर भी बोला है। पॉस्चर केयर आपने वो सबको सब फॉलो किया, हम्म। फिर भी आपको कुछ खास आराम नहीं मिला है? अच्छा, तो अभी जो आपका, वैसे आपका जॉब क्या है सर? मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ। कॉन्ट्रैक्टर है। अच्छा ठीक है सर, आप अभी जो मेरे को बोले कहाँ से देखें? यूट्यूब से देखें। ठीक है सर, मैं आपको कोशिश करता हूँ कुछ ठीक करने का। हेलो व्यूअर्स, मैं कायरोप्रैक्टर विप्लव कुमार। फिलहाल इनका मैं सर्वाइकल देख रहा हूँ, और सर्वाइकल एरिया इनका मसल स्पज़म लग रही है। स्ट्रेट रखिए। माथा सीधा रखिए। लंबा सांस लीजिए। मुंह से छोड़िए। माथा सीधा रखिए। माथा सीधा। लंबा सांस। मुंह से छोड़िए। लंबा सांस लीजिए। मुंह से छोड़िए। लंबा सांस छोड़िए। छोड़िए। जाने दीजिए, जाने दीजिए। लोई छोड़िए, जाने दीजिए, जाने दीजिए। हाँ, पूरा छोड़ दीजिए आराम से। और एक बार वैसे रखिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए। नहीं वैसा नहीं, माथा लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। आराम से छोड़िए, छोड़िए। सांस छोड़िए। हाँ, छोड़िए। हाँ, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। फिर छोड़िए। इनका जो है लेफ्ट फिंगर जो है, लेफ्ट साइड लेग का फिंगर है जो छोटा है, और राइट साइड जो है बड़ा है। ठीक है, मैं इसको एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ। सर आप थोड़ा सा लंबा सांस लीजिए। लंबा सांस लीजिए, मुंह से छोड़िए, और थोड़ा ऊपर उठ जाइए। लंबा सांस लीजिए, और एक बार चलिए, अभी ऊपर उठ जाइए थोड़ा सा।
बस अभी इनका पहले के लिए सही जगह पे आ गया। सर आपका एक पैर में ज्यादा तेल जाता है ना? उधर अल्टरनेट होता रहता है। अच्छा अच्छा, ठीक है। फिलहाल मैं दोनों को एडजस्ट करने का कोशिश करूंगा। सर इसको दबा करके, हाँ लंबा सांस छोड़िए, बस लंबा सांस, दूर एकदम रिलैक्स। मुंह से छोड़िए, इसको लंबा कीजिए, इसको लंबा कीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, रिलैक्स कीजिए, पैर लंबा कीजिए, बस और बस बस। यूज कीजिए, लंबा सांस लीजिए, शाबाश। देखिए लंबा सांस छोड़िए, छोड़ दीजिए। हाँ शाबाश, और छोड़ के आओ एक बार, और एक बार छोड़िए, छोड़िए। अब एकदम ढीला छोड़ दीजिए। आ गया? अब कोई पेन कहीं पर? लूज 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 लूज। लंबा सांस छोड़िए। अब देखिए, अब देखिए पैर को घुमा के, मुंह ढूंढ करके, पेन जो है इंटरनल पेन बोल रहे क्या, पेट के पास पैर दोनों सटा के देखिए, फोल्ड करके, दोनों फोल्ड करके, हाँ दोनों फोल्ड करके, हाँ देखिए, ठीक है 100%। फिर भी कितना परसेंट आपको आराम लगभग मिला रिलीफ? लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, हाँ शाबाश। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, हाँ शाबाश। अब एक जगह खड़ा रहिए, मेरा शरीर के ऊपर पूरा छोड़ दीजिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, बस शाबाश। और एक बार, और एक बार, छोड़िए, हाँ। देखिए अभी आपका जो पेन बोल रहे थे, पेन आ रहा है या नहीं? जैसे में आपको पेन आ रहा था, जो मोमेंट में, उस मोमेंट लेके देखिए कि पेन आ रहा है या नहीं। चलिए पूरा एकदम राउंड लीजिए, सर्कल लीजिए अपना। बैठने से बैठ जाइए, बैठ के देखिए वहां पर। बेटर है, कितना परसेंट बेटर है सर? 40-50%। 50% आपको बेटर
है। मैंने ये आपका कितना साल बोले, लास्ट 4 ईयर्स से आपको पेन है। तो सर ये आपका पहला सिटिंग था नहीं? ओके। कैसा लग रहा है? बैक का 50% है, हाँ अच्छा, इसका नेक का 40%। नेक का 40%। मैंने इतना आपको आराम मिला। हाँ। क्योंकि सर आपको और एक सीटिंग लग रहा देना पड़ेगा, तो मैं फिर और एक सीटिंग आपको दूंगा, फिर देने से आपको आराम मिल जाएगा। सर और एक बात पूछना था आपको, व्यूअर्स बोलते हैं कि काफ़ी सारा जब मैं मैनिपुलेट करता हूँ, मूवमेंट एडजस्टमेंट करता हूँ, तो काफ़ी ज़बरदस्त आवाज़ आना चाहिए, तो आप जब करते हैं तो आवाज़ आपका निकलता नहीं। तो सर क्या आप आवाज़ फील किए क्या नहीं? आपका जब मैं एडजस्टमेंट किया बोन को, तो आपका बोन से कुछ आवाज़ निकला या नहीं? क्या फील किए? कई जगह में आवाज़ निकला है, कई जगह कई में नहीं निकला। तो काफ़ी ज़बरदस्त भी निकला या आस्ते से निकला? क्या फील किया? जबरदस्त भी निकला है, जबरदस्त भी निकला, आस्ते भी निकला। आस्ते भी नहीं। व्यूअर्स देखिए, पेशेंट भी वही बोल रहे हैं कि जबरदस्त भी कहीं निकलता, कहीं आस्ते। जहाँ जबरदस्त निकलता वहाँ स्पीकर तक आ जाते हैं ना। मैं ऑर्डिनरी मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो जब जबरदस्त होता है तो आप लोग सुन पाते हैं, जब आस्ते निकलता तो आप लोग सुन नहीं पाते हैं। तो इसलिए ऐसा नहीं कि हर बार जबरदस्त निकले और हर बार आस्ते निकले, जहाँ जैसा रहता है वैसे, बस मरीज को आराम मिलना जरूरी है। जो अभी मरीज बता रहे हैं कि उनको बैक में 50% और नेक में 40% आराम मिला।